हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने YouTube चैनल मेडिको हेल्प में, जहां आप पाते हैं मेडिकल की संपूर्ण जानकारी। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक कॉम्बिनेशन सिरप की, जिसमें एक्टिव कंपाउंड के रूप में फेनिलएफ्रिन, क्लोरफेनरामाइन मेलेट और डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड पाए जाते हैं और मार्केट में यह अलग अलग ब्रांड नेम से आते हैं, जिसको आगे हम वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ जानेंगे सिरप को किन कंडीशन में उपयोग किया जाता है। सिरप से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण जानकारी की भी बात करेंगे, तो आप बने रहिए वीडियो में एंड तक पूरी जानकारी के लिए। अगर आप चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। यो कॉम्बिनेशन सिरप मार्केट में स्टोकफ डी, रेमिकफ DMR, कफ वेस्ट डी, डेक्सोकफ, बोनोहिस्ट डी जैसे ब्रांड नेम से आता है। इसके ब्रांड एरिया वाइज अलग अलग भी हो सकते हैं व प्राइस भी ब्रांड टू ब्रांड अलग अलग होता है। सिरप में फेनिलएफ्रिन नेज़ल डिकंजेस्टेड क्लास की मेडिसिन है और क्लोरफेनरामाइन मेलेट एक एंटीहिस्टामिन एजेंट है, और वहीं डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड एक एंटी टिश्यू क्लास की मेडिसिन है। इस कॉम्बिनेशन को सिरप के फॉर्म में तैयार किया जाता है। सिरप का यूज़ मेनली ड्राई कफ यानी सूखी खांसी के लिए किया जाता है। इस दौरान यह दवा ब्रेन में कफ सेंटर की एक्टिविटी को रिड्यूस करके अपना कार्य करती है। सामान्य सर्दी या किसी भी प्रकार की एलर्जी से होने वाली ड्राई कफ को ठीक करने के लिए सिरप को लिया जाता है। सिरप को लेने के बाद साइड इफ़ेक्ट के रूप में नोज़िया, वोमिटिंग व किसी व्यक्ति में सिर दर्द की शिकायत हो सकती है। सिरप को यूज़ करने से पहले उसे अच्छे से हिलाना चाहिए ताकि दवा अच्छे से मिक्स हो सके, और छोटे बच्चों में यानी 12 साल से कम उम्र के बच्चों में डॉक्टर की एडवाइस पर ही इसे यूज़ कराना चाहिए। साथ ही साथ छोटे बच्चों से इस दवा को दूर ही रखना चाहिए। प्रेग्नेंट वुमेन, ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन में भी डॉक्टर की एडवाइस पर ही इस सिरप का यूज़ किया जाना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो फेनिलएफ्रिन, क्लोरफेनरामाइन मेलेट्स और डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड कॉम्बिनेशन वाले सिरप के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, कमेंट व शेयर ज़रूर करें, और अगर आप चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।